السلام عليكم ورحمة الله وبركاته and a very very good morning Nazreen. I hope you all are doing well. الحمد لله اللہ کا بہت شکر ہے ہم بھی خیریت سے ہیں اور اپنے آپ کو کوشش کریں کہ ہر وقت اپنے آپ کو خوش رکھا کریں. ابھی مجھ سے وقار پوچھے تھے آپ اب تھکی تھکی کیوں لگ رہی ہے, میں نے کہا پتہ نہیں مجھے نا عید کے بعد نا ذرا سا آئی ایم لٹل لو, ایک دم سے انسان چلا جاتا ہے اور پھر ہمیں اس کی قدر آنا شروع ہوتی ہے. جب زندگی میں ہوتے ہیں تو ہم کبھی قدر تھوڑی کرتے ہیں, میں نے کبھی یہ تھوڑی سوچا تو چلو ناہید کو ہر ہفتے فون کرتے ہیں بات کرتے ہیں, کر لی کبھی اس نے کر لی کبھی میں نے کر لی, دو تین مہینے میں چار مہینے بھی ہو جاتے تھے. لیکن جب بندہ چلے جاتا ہے تو پھر ہمیں اس کی قدر ہوتی ہے, قدر آتی ہے, چاہے وہ ہمارا لفڈ ون ہو جیسے ماں باپ ہوں اولاد ہو. اللہ میاں یہ دن کسی کو نہ دکھائے اور پھر ہم اس کی قدر کرتے ہیں بھائی بہنوں کی, لیکن ورنہ ہم کہاں کرتے ہیں آپ بتائیں. بہرحال اس سے ہمیں یہ نتیجہ ملتا ہے کہ ہمیں اپنے لیے, اپنے بڑوں کے لیے, اپنے چھوٹوں کے لیے وقت نکالنا چاہیے, چاہے وہ ہمارے بچے کیوں نہ ہوں, بیکاز بچے تو اپنی لائف میں بہت بزی ہیں. میں بچوں کو کبھی بھی کمپلین نہیں کروں گی بیکاز آج کل کی لائف ایسی ہو گئی ہے کہ مائیں خود دوڑتی ہیں بچوں کو ٹیوشن لے کے جانا, سوئمنگ کلاس لے کے جانا, قرآن کلاس پہ چھوڑنا لانا, بیکاز آپ اپنے ڈرائیورس کو نہیں ٹرسٹ کر سکتے. لیکن ہمیں چاہیے کہ ہم بچوں سے ڈیلی بات کریں, یو نو دعائیں دیں ان کو, تو بہت فیل ہوتا ہے پھر کہ انسان ایک دم سے چلا جاتا ہے اور پھر وہ ایسی چیز ہے کہ وہ واپس بھی نہیں آ سکتا. کیا اللہ کی شان ہے, دیکھیں آپ سوچیں ترستے رہ جائیں آپ ان سے بات کرنے, ان کی آواز سننے, بٹ ساری نتھنگ کین ہیپن. تو قدر کریں اپنے پیاروں کی. السلام علیکم وقار. وعلیکم السلام. کیسے ہیں آپ؟ اللہ کا شکر آپ, آپ ٹھیک ہیں؟ الحمدللہ اللہ کا بہت شکر ہے. تو آج آپ بہت اچھی ایک چیز بنا رہے ہیں, کیرمل ایپل چیز کیک. جی آپ کیرمل ایپل چیز کیک بنا رہے ہیں. انشاءاللہ میں نے کبھی نہیں سنا ہے, اسے ملتا ہے بازار میں؟ نہیں آپ مارکیٹ میں نہیں, کیفے میں کسی کا دکان یہاں پہ مل جاتا ہے. کراچی میں یا لاہور میں ایک کیفے ایسا ہے جہاں پہ یہ ایزیلی مل جاتا ہے. اوکے, اور آپ بنا رہے ہیں کیک اسپنج وتھ کیک امپروور. جی آپ یہ آپ کی نئی پروڈکٹ ہے, نئی پروڈکٹ لانچ ہوئی ہے. جی آپ اس کے ساتھ اسپنج بنانا سکھائیں گے. بیسکلی یہ اسپنج کو ڈینس نہیں ہونے دیتا. ڈینس مطلب جو ہارڈ ہو جاتا ہے, جو بیٹھ جاتا ہے, بیٹھ جاتا ہے, بیٹھنے نہیں دیتا اس کو. بیسکلی امپروو کرتا ہے ہمارے اسپنج کو, جیسے ہوم بیکرز گھروں میں کسی بھی رف ٹیکسچر میں اس کو بنا دیتے ہیں, اوور بیٹ کر دیتے ہیں, تو یہ سارے پرابلمز کا سولوشن ہے. جیسا بریڈ امپروور ہے تو اب کیک امپروور آ گیا. کیک امپروور بھی آ گیا, بالکل آپ ایسے تو اسٹارٹ کریں آپ. نہیں تو آپ بتائیں یہ کیک امپروور آپ کس کس چیز میں یوز کر سکتے ہیں؟ آپا یہ بیسکلی ایگ ریپلیسر کا بھی کام کرتا ہے, یعنی کہ ایگ بھی ریپلیس ہو جاتے ہیں. جی جی, اور اگر ہم نارمل اسپنج بناتے ہیں تو اس کے اندر اس کی بہت منیمم سی کوانٹٹی جاتی ہے, جس کی وجہ سے اسپنج کی فلفنس, اسپنج کی ایئر ریشنس, جو ایئرس اس میں ببلس بنتے ہیں وہ, اور اس کی اسٹیبلٹی, تینوں چیزوں کو یہ امپروو. اچھا, جو ویجیٹیرین لوگ ہیں جو انڈے نہیں کھاتے, جی بالکل, تو ان کے لیے یہ اس سے کیک بن جائے گا. اس سے کیک بن جائے گا انڈے کے بغیر, بالکل آپا بن جائے گا. تو اس میں آپا ٹو ٹائپس کے ہیں کہ ایک تو ہم نارمل اسپنج میں بھی اس کو ایڈ کر سکتے ہیں, اور دوسرا یہ کہ ہم ہاف کوانٹٹی تک اسی اسپنج کے اندر ایگ بھی ریپلیس کر سکتے ہیں. اس کے میں ریسیپی جو ہے ابھی وہ کوٹ کروں گا کہ اس کو اگر کرنا ہے تو اس میں ہم کتنے ایگز اور کتنا واٹر اس کی جگہ, کیونکہ جو ریسیپی کے گرامز ہوتے ہیں, ریشو ہوتا ہے, اس کو بھی ہم نے کمپلیٹ کرنا ہے. جی تو اسٹارٹ کریں آپ. بالکل کریں, بسم اللہ کے ساتھ آپ چلیے. جب تک میں اپنے ناظرین کو یہ بتا دوں کہ ہمارا مسالہ کا ایشو آ چکا ہے جولائی کا, اینڈ لولی ریسیپیز میں ابھی دیکھ رہی تھی, اس میں بڑی اچھی اچھی ریسیپیز ہیں ہم سب کی, تو ضرور دیکھیے, خریدیے. اور اس کی کاسٹ کتنی ہے؟ 250 روپے. سو ناٹ بیڈ, آپ خریدیے, آپ کی لائبریری میں رکھیے, آپ کو کام آئے گی. دیکھیں نا جب انسان چلا جائے گا تو آپ کو یاد آئے گی کہ ہاں اس میں یہ ریسیپیز تھی, یہ ریسیپیز تھی. تو یہ ساری چیزیں جو ایسی ہوتی ہیں ان کو جمع کیا کریں, آپ کو پھر یاد دلائے گی.
सबसे पहले आप एप्पल कैरमल चीज केक बनाएंगे हम. ओके. इसके अंदर जो कैरमल हम यूज करेंगे वो मिल्की फूड का टॉफी कैरमल यूज करेंगे. टॉपिंग वाला टॉफी कैरमल. टॉफी कैरमल. ये बिस्किट्स हैं आपा मेरे पास 200 ग्राम. ये कौन से लिए आपने? मैंने आपा वो कैंड बिस्किट्स हैं और पीनट मिक्स किए हुए इसमें. अच्छा ठीक जी. आप चाहें तो कैरमल बिस्किट भी ले सकते हैं क्योंकि इसकी टोंग जो है वो फ्लेवर कैरमल के बिल्कुल नजदीक होता है. ओके. इसके अंदर सॉफ्ट बटर आपा ऐड करना है 80 ग्राम तकरीबन 3 आम. इसको आप जैसे हम नॉर्मल चीज़ केक की बेस में लगाते हैं ऐसे लाइक सेम इसको हम अपने चीज़ केक की बेस में लगाएंगे. आप ठीक है. जब मिक्स हो गया अच्छे से अब ये मेरे पास एडजस्टेबल रिंग है आपा मैंने इसको मुझे ये आज तक यूज करना नहीं आया. यहाँ पर सो इसी ये मिनिमम 6 इंच पे हो जाता है. ये एडजस्टेबल है इसको जितना चाहें आप इसको ओपन कर सकते हैं. मैक्सिमम 10 तक भी चला जाता है. जी मैं इसको 9 इंच में यूज़ करूँ. इसमें से कभी भी लीक नहीं होगा? नहीं आपा लीक नहीं होगा क्योंकि आपा बेस इसकी आ जाएगी. हाँ. तो उसको कवर्ड कर देता है. कैरमल एप्पल चीज़ केक आज की हमारी रेसिपी है. उसके लिए बिस्किट्स लिए हैं वकार ने 200 ग्राम उनको क्रश कर लिया. उसमें 80 ग्राम सॉफ्टेंड बटर मिला लिया अच्छी तरह से मिक्स कर लिया और उसको चम्मच की मदद से 9 इंच के पैन में उसको लेवल करके लगा रहे हैं. जब तक ये लगा रहे हैं हम चलते हैं ब्रेक की तरफ. ठीक है ब्रेक से वापस आएंगे फिर इसका नेक्स्ट स्टेप करेंगे. अच्छा इसको आप बेक करोगे? नहीं कुछ भी नहीं करना जस्ट ऐसे ही इसके ऊपर बैटर पोर करें. इसको पर कुछ नहीं करना. ठीक है फिर मिलते हैं आपसे ब्रेक के बाद. कैरमल एप्पल चीज केक बेस के लिए अज्जा बिस्किट्स 200 ग्राम मक्खन 80 ग्राम फिलिंग के लिए अज्जा क्रीम चीज 200 ग्राम कुकिंग क्रीम 200 ग्राम आइसिंग शुगर 100 ग्राम टॉफी कैरमल सॉस 150 ग्राम व्हिप्ड क्रीम 200 ग्राम जेलेटिन 28 ग्राम पानी 100 ग्राम टॉपिंग के लिए अज्जा ब्राउन शुगर 150 ग्राम मक्खन 40 ग्राम मैदा 40 ग्राम सेब पके और कैरमलाइज्ड टॉपिंग के लिए. जी जनाब वेलकम बैक. देख रहे हैं आप इस वक्त मसाला मॉर्निंग्स. अच्छा वो तो बिस्किट का हो गया. ठीक है कहाँ गया वो? अपा ये रखा हुआ है. यस ये रखा हुआ है. अब ये क्या है? ये एप्पल की प्यूरी है. लिए थे एप्पल्स. ठीक है कितने लिए थे अपने? दो अब टू एप्पल्स. हाँ जी दो सेब लिए थे. उसका छिलका उतार के उसको मोटा मोटा काट के ब्लेंडर में ब्लेंडराइज कर दिया विदाउट वाटर. पानी छानी कुछ नहीं डाला है. ठीक है और ये अब इसको पका रहे हैं. जी अब मैंने स्टोव बंद कर दिया था क्योंकि इसका टेम्परेचर 80 सेल्सियस तक आ गया मिनिमम. ठीक है अब इसके अंदर जेलेटिन जो है मेरे पास वो 1 टेबलस्पून इसी क्वांटिटी के अंदर से इसमें ऐड कर दूंगा. आपा 25 ग्राम जेलेटिन के अंदर 100 ग्राम जो है वाटर हमने इसमें ऐड किया हुआ 1 टेबलस्पून ऑलमोस्ट 1 टेबलस्पून जेलेटिन को 1/4 कप पानी में डिसॉल्व करके अपने एप्पल प्यूरी में डाल दिया. जी आपा अब ब्राउन कलर मैंने ऐड करना है इसमें बेक हाउस का जो है मिल्की सूट का ब्राउन कलर. नहीं इतना ज़्यादा नहीं आपा ये क्योंकि केक जो है ऑलमोस्ट ये 4 pound का बनेगा तो उसके. हाँ जी. हेलो मेलिसा. हेलो आंटी गुड मॉर्निंग हाउ आर यू? आई एम गुड. यू ओनली कॉल ऑन ट्यूसडेज? I call every day. My call does not get picked. So that now I cannot help it. You don't call for me. You call for Vakar. No, I call for you also. Weekdays pe try karte hai, but hamesha to nahi lagti na, aunty. Haan, that's true. Ji, baat karein Vakar se. Haan, ji. Hello, Chef Vakar. Ji, ji, hello. Kaise ho? Ji, Allah ka shukar. Main theek. अरे भाई आप टॉफी सॉस बना रहे हो, यूज कर रहे हो आपका रेडीमेड, तो आप हमारे लिए रेसिपी तो बताएं कैसे बनाएं हम. ये दुबई में होती है. अच्छा अच्छा तो हमारी रेसिपी जो है ना हमारे यूट्यूब चैनल पे आपा है. और दूसरी बात आपने जो कैरमल पुडिंग बनाई थी फॉर द बेस आपने शुगर कैरमलाइज की थी वो कितनी क्वांटिटी की थी?
वो ऑलमोस्ट 100 ग्राम शुगर थी जिसको मैंने कैरमलाइज किया था। 100 ग्राम ओके जी। और ये जो कैरमलाइज एप्पल लिखा है टॉपिंग में फॉर दिस रेसिपी वो भी एक्सप्लेन करते हैं कैसे करते हैं। जी जी मैं उसका मेथड बताऊंगा उसको ना। हाँ, अभी जब यूज करें तो टॉफी सॉस का प्लीज बताएं कैसे बनाते हैं। ठीक है जी मैं देखें रेसिपी आप मुझे भी ऐसे ओरल ऐसे याद नहीं है तो मैं ऐसे ऑथेंटिक चीज के लिए प्रेफर करूंगा हमारा यूट्यूब चैनल जो है उस पे रेसिपी हमारी उसमें डाल दे उसमें है ब्रेड का भी डाल दे उसमें है। अच्छा उसमें है ओके ओके फिर मैं उसमें से लेती हूँ। जी जी बिल्कुल थैंक यू जी थैंक यू बाय आंटी सी बाय बेटा बाय बेटा। ये क्या है बेटा? अब जो है क्रीम चीज केक का जो है वो बैटर व्हाइट केक का बना लेंगे। अच्छा ये क्रीम चीज है जी 200 ग्राम जी अब 200 ग्राम ठीक है क्रीम टेट्रा पैक क्रीम कुकिंग क्रीम 200 ग्राम्स आइसिंग शुगर 100 ग्राम्स तीनों चीजों को मिक्स कर दिया क्रीम चीज कुकिंग क्रीम वो टेट्रा पैक वाली एंड आइसिंग शुगर वो दोनों 200 ग्राम था शुगर आपकी 100 ग्राम थी तीनों चीजों को मिक्स कर दिया। एप्पल प्यूरी को किस तरह बनाया दो सेब लिए छीला छील के ब्लेंड किया पीसेस काट के और पानी शानी कुछ नहीं डाला था और फिर उसको फ्राई पैन में या कुक पॉट में डाल के उसको कुक किया ठीक है थोड़ा सा उसमें ब्राउन कलर डाल दिया। इसके लिए अब मैं 200 ग्राम व्हिपी व्हिप क्रीम जो है उसको व्हिप कर लेता हूँ और मुझे मीडियम विस्कोसिटी की चाहिए आपा क्रीम। क्रीम की विस्कोसिटी देखें बिल्कुल इलास्टिक सिटी पे है इस टाइम ये। व्हिपिंग क्रीम भी 200 ग्राम चाहिए और कुकिंग क्रीम भी कुकिंग क्रीम उसमें जा चुकी है नाउ दिस इज व्हिपिंग क्रीम जो कि बीट करके जाएगी जी। बहुत डिफरेंट है ये केक आई मीन अब देखें इसको हमने ठंडी क्रीम थी हालांकि बॉल में भी ऐड किया फोरी ये व्हिपिंग अपनी जब क्रीम अपन ठंडी होगी इसके अंदर आइस नहीं होगी तो ये अपने सही टेम्परेचर पे और बहुत जल्दी और अच्छे से व्हिप हो जाएगी। यानी कि गर्मियों में जो अक्सर लोगों को इशू आ जाता है कि क्योंकि रूम का टेम्परेचर सही नहीं होता अगर रूम में या किचन में बहुत ज़्यादा गर्मी है तो फिर कोशिश करनी है कि थोड़ी सी आइस वाली क्रीम हमने व्हिप करनी थोड़ा सा व्हिपिंग टाइम बढ़ जाएगा लेकिन ये होगा कि क्रीम हमारी सही से व्हिप हो जाएगी। अब बस अब क्योंकि मुझे मीडियम व्हिप क्रीम इसके लिए ऐड करनी है ज़्यादा नहीं बीच करनी है आपको व्हिपिंग क्रीम ठीक है बेक हाउस की व्हिपी व्हिप की इसी को हम अपना सॉफ्ट पीक पे ले जाएंगे तो आइसिंग कर सकेंगे आप इसी क्रीम पे। अब ये आप उसमें मिक्स कर देंगे या इसको इसमें मिक्स कर दोनों एक ही बात एक ही मैं क्रीम इसके अंदर ऐड करके ठीक है इसको अच्छे से मिक्स कर दूंगा। अभी जेलेटिन तो जा चुकी है जेलेटिन आपा मैंने सोक करके अलग से रखी हुई है वार्म करके इसमें भी तो आपने डाली नहीं आपा अभी ऐड करनी है वो हमारे पास रखी हुई है बाउल नहीं मेरा बच्चा आप तो किसमें डालिए जेलेटिन आपा एप्पल प्यूरी में ओके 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 इसको आपा बस हल्के हाथ से मिक्स करना है वो ज्यादा इसको यानी कि स्पीड से या ओवर मिक्स नहीं करना वरना ये एयर उठा लेता है ठीक है जिसकी वजह से फिर जो चीज केक जो है एयर होने की वजह से लाइट लाइट लगता है थोड़ा रिच नहीं रहता वो। अच्छा हाँ जी और कोशिश वैसे भी यही करनी चाहिए आप जब भी बेकिंग में कोई भी चीज मिक्स कर रहे हो क्लॉक वाइज या एंटी क्लॉक एक ही डायरेक्शन में बस इसको मिक्स करें फोल्डिंग जब करते हैं आप क्लॉक वाइज अच्छा क्लॉक वाइज या इवन यू कैन डू इट एंटी क्लॉक या एंटी क्लॉक क्योंकि उसको एरेशन एक जैसी मिलेगी आप। अच्छा ये आप मिक्स हो गया ठीक है अब जो है इस आधे बैटर को मैं अलग करूंगा और उसके अंदर टॉफी कैरमल ऐड कर दूंगा तो और उसको पहले अपनी केक की बेस में लगाऊंगा फिर उसके ऊपर ये मैं प्यूरी ऐड करूंगा और उसको फ्यू मिनट्स के लिए रेस्ट देके जब ये थोड़ा स्टेबल हो जाएगा फिर जो वाकई वाइट क्रीम होगी बची हुई फिर उसके ऊपर पोर करूंगा। जब पूरा केक जम जाएगा या ओवरनाइट इसको रखने के बाद जब जम जाए
मैं आपको दिखाता हूँ जो जिस कंडीशन में मेरे पास है। फिर मैं इसके ऊपर टॉफी कैरमल और न्यूट्रल जेल दोनों को मिक्स करके उसके टॉप पे लगाऊंगा। जब ये हो जाएगा फिर रिंग से रिमूव करके या जेल ग्लेज जो है आप बाद में। अच्छा, एप्पल के पीसेस नहीं जाएंगे? ये पीसेस सिर्फ टॉप पे कैरमल करके रखना। हाँ, वही तो, वो हम करेंगे टॉप पे। कैरमल की हूँ मैंने क्योंकि उसको भी अब 1.5 आवर लगता है कैरमल होने के लिए। बिल्कुल, जो आपने मुझे दिखाया था वो उस पर पीसेस थे जी, वो पीसेस हम इसके टॉप पे रखेंगे। अच्छा, और ये तो इतना वो है चीज़ केक, इतना यूजफुल है आपके लिए कि यू कैन मेक इट फॉर एनी। ये हमारे पास आपका रेडी है बिकॉज एप्पल इज अवेलेबल 12 मंथ्स, पूरा साल आपको सेब मिलता है। इसको आपा मैं जी बेटा ब्रेक ले सकते हैं जी आपा। मेथड मैंने बताया, अगेन एक दफा मैं बता देता हूँ ब्रेक जाने से पहले, कि ये हमारे पास ये ऐसा हमने करके रखा हुआ है। इसको करने के लिए बिस्किट हमने लगा लिया बेस में। अब हाफ बैटर इसमें से निकाल के 100 ग्राम ठीक है, ये 100 ग्राम जो है ये मैंने इस क्रीम चीज का बैटर ले लिया, आधा दरक दिया ले लिया। इसमें अंदर 100 ग्राम जो है वो मैंने ये ऐड करना है कैरमल। कैरमल प्यूरी, दिस इज नॉट सॉल्ट, टॉफी कैरमल, टॉफी कैरमल, टॉफी कैरमल जी जी। इसको ऐड करके और इसी के साथ मैं तकरीबन हाफ जेलेटिन जो है इसी बैटर के अंदर ऐड कर दूंगा, और ये बैटर पहले बेस में जाएगा। अच्छा, मुझे एक बात का सिर्फ जवाब दे दें जी जी आपा, कि मैं मलेशिया के लिए पूछ रही हूँ कि ये जो टॉफी है आपकी जी जी आपा, ये अगर हम कंडेंस मिल्क को 4 घंटे के लिए हम उसको पानी में रख के उबाल लें जी तो जी, वो ऐसे ही तो हो जाएगी? नहीं आपा, ऐसा फ्लेवर नहीं आएगा उसका। ये शुगर कैरमलाइज होगी, फिर इसके अंदर कुकिंग क्रीम, मिल्क और बटर, ये 4 चीज़ों के साथ बनेगी। सो इट्स बेटर यू गो ऑन, हो सकता है YouTube चैनल ऑफ बेक हाउस, हो सकता है आपका किसी शेफ ने या किसी की क्रिएशन हो कि उसने ऐसे बनाई हो। मेरी है। हाँ बिल्कुल, क्योंकि आपने आपा बनाई होगी तो आपने ये कहा, तो अदरवाइज हम इसको इस मेथड के साथ बनाते हैं। क्योंकि जब तक आपा इसमें शुगर कैरमलाइज नहीं आती, ये कलर नहीं आता सही। और वैसा है, आता है आपा, मैं आपसे फिर इसको समझ के करूँगा इंशाल्लाह। सही है। अच्छा, अब ब्रेक पे जा रहे हैं जी आपा, इसको मैं बैटर को पोर करूँगा इसमें, ठीक है, फिर इसके ऊपर ये एप्पल प्यूरी वाला पल्प ऐड करके इसको फ्रिज में रख लूंगा। जब ये जल्दी करें। अच्छा, मुझे डांट पड़ रही है। ब्रेक ब्रेक ब्रेक। ठीक है, इसको जमाने की जरूरत नहीं है, फौरन ये डाल। नहीं आपा, जमाएंगे स्टेप बाय स्टेप, ये चीजें जमेगा, पहले ये जमेगा 5-7। फिर हम जा रहे हैं ब्रेक पे, ये जा रहा है 10 मिनट के लिए फ्रीजर में ताकि इसका थोड़ा सा सेट हो जाए, फिर इसको निकाल के इसके ऊपर ये जाएगी एप्पल प्यूरी। ठीक है, मिलते हैं आपसे ब्रेक के बाद। कैरेमल एप्पल चीज केक बेस के लिए अज्जा, बिस्किट्स 200 ग्राम, मक्खन 80 ग्राम, फिलिंग के लिए अज्जा, क्रीम चीज 200 ग्राम, कुकिंग क्रीम 200 ग्राम, आइसिंग शुगर 100 ग्राम, टॉफी कैरेमल सॉस 150 ग्राम, व्हिप्ड क्रीम 200 ग्राम, जेलेटिन 28 ग्राम, पानी 100 ग्राम, टॉपिंग के लिए अज्जा, ब्राउन शुगर 150 ग्राम, मक्खन 40 ग्राम, मैदा 40 ग्राम, सेब पके और कैरमलाइज्ड टॉपिंग के लिए। जी जनाब, वेलकम बैक। जी बताएं वकार। अपा मैं चीज़ केक जो मेरे पास रेडी हुआ हुआ है उसके ऊपर मैं कैरमल ऐड टॉप पे उसको पोर कर रहा हूँ ताकि ये जो है थोड़ी सी स्टेबल हो जाएगी, क्योंकि केक ठंडा है तो स्टेबल भी सही से हो जाएगी। अच्छा नहीं, थोड़ा सा मुझे कंफ्यूजन है, तो मेरे जी जी देखने वालों को भी कंफ्यूजन है। एक तो केक आपने अंदर रख दिया आधी डाल के, आधी लेयर, अभी आधी लेयर डाली। हाँ, जब वो सेट हो गई, इसमें जो सेट है ये सारा कुछ हुआ, फिर आपने उसके ऊपर ये बची भी डाल दी, पहले ये सेंटर में ऐड करना। हाँ बिल्कुल, फिर उसके ऊपर ये वाली ऐड कर दूंगा। ठीक है, जो बाकी जेलेटिन थी वो भी मैंने इसके अंदर ऐड कर, ठीक है, तो उसके ऊपर जब ऐड करेंगे तो फिर ओवरनाइट रखना है, तो ये इस कंडीशन में हमें केक मिलेगा। ठीक है, डन। ठीक है, उसको भी इसके ऊपर एप्पल भी डाल के रख ही देता हूँ आप, हाँ, ताकि कंफ्यूजन ना हो ना आप जी लोगों को। बिल्कुल, ये देखें, ये था, ठीक ये है, इसकी फर्स्ट लेयरिंग बिस्किट के बाद, ठीक है, ये एप्पल प्यूरी जो है क्योंकि इसके अंदर भी जेलेटिन है, ये फ्रीजर में जाने से पहले एक्टिव नहीं होगी सही से। इसको अगेन रेस्ट देनी है आप, फिर इसके ऊपर जो है व्हाइट चीज केक का यानी कि वनीला वाला जो बैटर है वो इसके टॉप पे डाल। समझ आ गया, जब आपा को आ गया तो आप लोग को भी आ गया है ना।
इसको आपको बस लेवल करना है। ये देखिए, ओह जबरदस्त। ये देखिए, अब इसको मैं अगेन ठंडा होने के लिए रखूंगा आपको। ठीक है। जब ये स्टेबल हो जाएगा, क्योंकि अब लिक्विड है ये, इसको अब अगेन रेस्ट अच्छी देनी पड़ेगी, फिर इसके ऊपर ये वनीला चीज केक का बैटर ऐड को पोर होगा। ठीक है, समझ गए। अच्छा, अब ये जो है इसमें नीचे बिस्किट, आधा चीज केक का मिक्सचर, फिर वो हल्का सेट हो गया, फिर एप्पल प्यूरी, फिर एप्पल प्यूरी के बाद फिर वो वाला मिक्सचर, और ये जी, सेट है जी। अब फाइनल लेयर जो है ये टॉफी सॉस की है जी। ये टॉफी कैरमल मिल्की सूट का टॉफी कैरमल आप मलेसा, आपको ये चीज़ें मिल जाएंगी दुबई में, और टॉफ़ी सॉस नहीं मिले, जो बड़े बड़े बेकिंग स्टोर्स हैं जहाँ से आपने मुझे एक दफ़ा ब्यूटीफुल फॉन्डेंट मेड फ्लावर्स एंड ऑल दैट, आई एम श्योर यू गेट दिस देयर, विल्टन की बकेट्स मिलती हैं, उसमें सब मिलता है, आप ट्राई कर लो। आप एक बड़ी अच्छी कंपनी है पुरातोस, उसके ये चीज़ें बहुत अच्छी वहाँ पे इजीली अवेलेबल है। पुरातोस, पुरातोस ठीक है, दुबई में जी जी, दुबई में बस, दुबई में और कोई चीज़ ना मिले, इम्पॉसिबल। वाओ ये आपा हो गया हमारा केक। अब हम इसको तकरीबन 4 से 5 मिनट के लिए रख के फ्रीज़र में, क्योंकि ये थोड़ी सी स्टेबल हो जाएगी, फिर हम इसको लेटर से थोड़ा सा रब करके इसको रिमूव कर देंगे अपने, फिर इसके ऊपर जो हमारे पास क्रम्बल है और एप्पल कैरमलाइज किया हुआ मैंने, इसको जो है ये जो अच्छा, हम ये एप्पल क्रम्बल चीज़ केक है। हाँ जी, क्रम्बल भी ऊपर, यानी कि जस्ट थोड़ा सा गार्निश के लिए यूज़ करेंगे। इसमें तो वही है ना, मैदा, बटर, ब्राउन शुगर। जी जी आपा, तीन चीजें हैं जी जी आपा, जस्ट 3 इंग्रेडिएंट्स जो क्रम्बल बनता है। ठीक है जी आप, सिनेमन डालना चाहिए, सिनेमन डालना, हाँ जी, सिनेमन स्पाइस जैफल बहुत अच्छा इसमें फ्लेवर इन्हेंस करता है, वो भी हम इसमें यूज कर सकते हैं। अब जो है आपा, हमने यूज करना है अपना केक इम्प्रूवर। ओके जी, सिर्फ आपको स्पंज सिखा रहे हैं, ओनली प्लेन स्पंज। ये आज वो बच्चियां जिनकी शादी होने वाली है, जो यंग बच्चियां हैं, टीनेजर्स हैं, जिनकी छुट्टियां हैं, प्लीज़ आज आप लोग का शो मत मिस कीजिएगा। ये बेसिक स्पंज आप सीख रहे हैं विद बेक हाउस का केक इम्प्रूवर के साथ जी। जितने भी फ्रेश लड़के थे उनसे इसकी प्रैक्टिस करवाई। अब देखिए, अपन नॉर्मल स्पंज बनाते हैं तो वो डेंस हो जाता है, साइडों से कलर अच्छा, उसकी फिनिशिंग इतनी अच्छी नहीं, और वो झरड़ा होता है जी, बिल्कुल आप ऐसे ही। लेकिन ये हम ओवर मिक्सिंग कर दें, अभी हम मेथड करेंगे तो और ईजी हो जाएगा, हम इसकी ओवर मिक्सिंग कर दें, इसको डेंस नहीं होने देगा, इसकी एरेशन बहुत अच्छी होगी। आपा, बेकिंग पाउडर जो है खाली, वो भी बहुत बड़े बड़े जो है वो बबल बना देता है। अच्छा, तो जब आप ये यूज़ करेंगे तो नो नीड टू यूज बेकिंग पाउडर? नहीं, आपको किसी चीज़ की भी ज़रूरत नहीं है। अच्छा। लेकिन ये स्पंज के लिए, ये नॉर्मल जो स्पंज हम फैटलेस बनाते हैं, नहीं, बटर केक के लिए ये ज़रूर यूज़ कर सकते हैं, लेकिन जो क्वान्टिटी उसकी बेकिंग पाउडर सोडा की एज इट इज़ रेसिपी जो है वही रहेगी। 1 egg में 2 gram baking improver, ये केक इम्प्रूवर यूज होगा with the baking powder, with the baking powder जी आप। ओके, मैं इसको कट करके भी दिखा देता हूँ आपको, तो बच्चों के लिए बड़ी जबरदस्त चीज है भाई। ये देखिए कितना अच्छा इसका नेट आया, एक्सेलेंट। इसी मेथड को जो है हम आपा अब सामने भी करेंगे। ठीक है, ये
हम इसको हैंड बीटर से ही बना रहे हैं। आपको टिश्यू चाहिए इसको पोंछने? जी आप पास वाइप है? वाइप सही है? सही है, नहीं चाहिए? नहीं अपन नहीं, नहीं। फोर एग्स, फोर एग्स हैं आप? वनीला एसेंस, शुगर 100 ग्राम जी। और अब जो है हम इसके अंदर आपा सेम रेसिपी है, बेसिक स्पंजी, 4 अंडे, 4 औंस चीनी, 4 औंस मैदा, वही 100 ग्राम जी। बिल्कुल आपा। अब आप इसको व्हिप करना शुरू करेंगे? जी आपा, इसको हम व्हिप करना शुरू करेंगे। कितनी देर व्हिप करना है आपा? जैसे हम नॉर्मली व्हिप करते हैं तकरीबन 5 से 6 मिनट में ये व्हिप डबल हो जाए। जी जी, 4 टाइम आपा होगा ये। 4 टाइम, ठीक है। ये इतनी देर आपको बीट करना है कि वॉल्यूम इसका 4 टाइम्स बढ़ जाए। ब्रेक आ चुकी है, हम जा रहे हैं ब्रेक पे। जब तक वापस आएंगे इंशाल्लाह आपको नजर आएगा कि हो गया है, ठीक है। कैरेमल एप्पल चीज़ केक, बेस के लिए अज्जा, बिस्किट्स 200 ग्राम, मक्खन 80 ग्राम, फिलिंग के लिए अज्जा, क्रीम चीज़ 200 ग्राम, कुकिंग क्रीम 200 ग्राम, आइसिंग शुगर 100 ग्राम, टॉफी कैरेमल 150 ग्राम, व्हिप्ड क्रीम 200 ग्राम, जेलेटिन 28 ग्राम, पानी 100 ग्राम। टॉपिंग के लिए अज्जा, ब्राउन शुगर 150 ग्राम, मक्खन 40 ग्राम, मैदा 40 ग्राम, सेब पके और कैरमलाइज्ड टॉपिंग के लिए। जी जनाब, ये देखें आप लोग जब ब्रेक पे गए, जब से वो बीट कर रहे हैं कर रहे हैं और ये 4 टाइम्स हो गया है ना। और इसके अंदर हमने फ्लावर फोल्ड कर दिया। हाँ, और मैदा को फोल्ड किया है। अब जैसे अपन नॉर्मल हम हाथ से किया है जी, जैसे हम आपा इसको नॉर्मली टैप नहीं कर सकते वो, क्योंकि इसके अंदर वो रेशन खत्म हो जाती है। हाँ। लेकिन इसकी वजह से इसके अंदर इतनी स्ट्रेंथ रहती है कि हम इसको डेंस करें कुछ भी करें इसको कोई इशू नहीं है। ओके जी, अब इसको 160-170 सेल्सियस के टेम्परेचर पे हमने तकरीबन 25 मिनट के लिए इसको बेक करना। फिर लाइक सेम वही रिजल्ट आ जाएगा जो हमारे स्पंज का था जो हमने काटा है सामने। एक्सेलेंट। मुझे नहीं लगता केक इंप्रूवर इनको दुबई में या कहीं मिले। नहीं आपा, मिल जाते हैं। मिल जाते पाकिस्तान है? में नहीं था, अदरवाइज हर जगह ये चीज़ें मिलती हैं। आपा ये इसका सेकंड स्टेप भी हो चुका था। अब इसमें हमने वाइट चीज़ केक का जो बैटर था वो पोर करना था। अच्छा आपा, ये पड़े पड़े अगर इसमें लम्स आना शुरू हो जाए तो इसको जी तो इसको थोड़ा सा वार्म करके दोबारा मिक्स कर सकते हैं। ठीक है, लेकिन इस पर नहीं आए अभी तक तो नहीं आया आपा। अब आपा वो इसी स्टेज पे आ गए हम जिस स्टेज तक मैं रेडी करके बिल्कुल। लेकिन इसको ओवरनाइट हमने छोड़ना है। अच्छा, मिनिमम भी आपा 6-12 आवर्स जो है ये सही इसका माइनस पे इसको रखना है हमने। ओवरनाइट आपको इसको फ्रीजर में छोड़ना है। दिस इज रियली समथिंग डिफरेंट, वेरी नाइस। ये किसी और फ्रूट से बन सकते हैं? जी आप इसको मैंगो से बना सकते हैं। अच्छा? लेकिन वो फिर ये कि कैरमल की बजाय हम चॉकलेट के साथ इसको रिप्लेस कर दें। नहीं प्लीज। अच्छा, अब जो है आपा मेरे पास ये वही क्रम्बल्स हैं। हाँ। इसको मैं थोड़ा सा बर्न कर लेता हूँ अपने पास। अच्छा जी, और ये मेरे पास आपा बेक एप्पल है। इसको मैंने क्या किया आपा, एक बाउल के अंदर वाटर एंड शुगर को अच्छे से मिक्स कर लिया, उसके अंदर काट के इसको छोड़ा 5 मिनट के लिए। फिर मैंने ट्रे के अंदर सील पैड शीट, बेकिंग ट्रे में कोई भी आपके पास शीट या कुछ भी ना हो तो बटर पेपर लगा लें, लगा के इसके स्लाइसेस रखने और इसके ऊपर कैस्टर शुगर स्प्रिंकल कर देने। फिर इसको 130-140 सेल्सियस के टेम्परेचर पे तकरीबन 1-1.5 आवर्स के लिए ऐसे छोड़ दें। अगर किसी जगह से बर्न हो रहे हैं तो अपसाइड ऑन कर दें। तो फिर ये थोड़े से श्रिंक होते हैं लेकिन क्रिस्पी भी बहुत हो जाते हैं, कहीं से थोड़े सॉफ्ट होंगे कहीं से क्रिस्पी होंगे। अमेजिंग, यस, वेरी क्रिस्पी। ओह वाओ, थोड़ा सा इसको मैं थोड़ा सा बर्न कर रहा हूँ ताकि ये भी थोड़ा क्रिस्पी हो जाए, थोड़ा सा क्रिस्पी हो जाए और फ्लेवर इसका बड़ा एनहेंस हो जाता है इससे।
ऐसे ही आप चीज केक को रब करके निकाल बस आपका ड्रीम केक आ गया, बेकरीज में भी ये भी आ जाएगा इंशाल्लाह। वेरी वेरी नाइस। वकार आप वहाँ पे भी तो पहले जॉब करते थे ना, सिखाते थे स्किल वैली में? जी आपा, मैं वहाँ पे पेस्ट्री का इंस्ट्रक्टर था, वहाँ प्रैक्टिकल और थ्योरी दोनों में वहाँ पे रहा। पाकिस्तान का नेशनल असेसर भी रहा हूँ आपा मैं। कहाँ पे? पाकिस्तान का नेशनल असेसर जो असेसमेंट्स लेने जाते हैं बच्चों के। जी आपा, स्ट्रिक्ट टीचर थे या नहीं? आपा स्ट्रिक्ट ही था तो, लेकिन आपा ये है कि अल्हम्दुलिल्लाह जितने भी स्टूडेंट्स पास आउट हुए थे बहुत अच्छे सेटल हैं सारे माशाल्लाह से। आपा वो आपकी वाली बात, अगर मेहनत करेंगे जो आप हमेशा हमें कहती हैं तो डेफिनेटली फिर बेटा मेहनत के बगैर, डेडिकेशन के बगैर कुछ नहीं है। बिल्कुल ऐसे ओवरनाइट आप इस मुकाम पे नहीं पहुंच सकते। बिल्कुल आप ऐसे आपकी गैस खत्म हो गई है। आपा वो थ्रो आ रही है ना? अच्छा जी जी, थोड़ा सा यहाँ के थोड़ी सी फास्ट हो जाती है। एक्सेलेंट, वेरी नाइस। अभी इसका टेम्परेचर अच्छा खासा है अभी तक ना, इसको नाइफ से ना कर दो। मैं तो सिर्फ ये केक निकाल लेने दो प्लीज। चलें जी हम जा रहे हैं ब्रेक पे, बस उसको एज लूज करके ऊपर पुश कर लेंगे तो केक बाहर आ जाएगा। ठीक है, अभी इसको थोड़ा सा क्योंकि टेम्परेचर ऐसा है ना भाई इसका, हाँ थोड़ा सा ये देखें अभी भी स्लो है, मैं इसको थोड़ा सा और रब करता हूँ ताकि इजीली रिमूव हो। ठीक है, मिलते हैं आपसे ब्रेक रीकैप के बाद। कैरेमल एप्पल चीज केक, बेस के लिए अज्जा, बिस्किट्स 200 ग्राम, मक्खन 80 ग्राम, फिलिंग के लिए अज्जा, क्रीम चीज 200 ग्राम, कुकिंग क्रीम 200 ग्राम, आइसिंग शुगर 100 ग्राम, टॉफी कैरेमल 150 ग्राम, व्हिप्ड क्रीम 200 ग्राम, जेलेटिन 28 ग्राम, पानी 100 ग्राम, टॉपिंग के लिए अज्जा, ब्राउन शुगर 150 ग्राम, मक्खन 40 ग्राम, मैदा 40 ग्राम, सेब पके और कैरेमलाइज्ड टॉपिंग के लिए। तरकीब, बेस बनाने के लिए बिस्किट्स चूरा करके क्रम्स करें और मक्खन में मिक्स कर दें। अब इसे रिंग मोल्ड में डालकर मिक्सचर को लेवल करें और एक तरफ रख दें। फिलिंग बनाने के लिए क्रीम चीज़, कुकिंग क्रीम और आइसिंग शुगर को एक बोल में विस्क करें, फिर इसमें टॉफी कैरेमल शामिल करके दोबारा मिक्स कर लें। अब क्रीम को 60% विस्क करके क्रीम चीज़ बैटर में मिक्स कर दें। जेलेटिन को पानी में छिड़क कर 10 मिनट लेवल होने दें, फिर इसे माइक्रोवेव में 15 सेकंड गर्म करके बैटर में मिक्स कर दें। अब फिलिंग को बेस पर डालकर रेफ्रिजरेटर में 12 घंटे 8 से 10 डिग्री सेल्सियस पर रख दें। टॉपिंग के लिए मैदा, मक्खन और ब्राउन शुगर को अच्छी तरह मिक्स करके अवन में 15 मिनट पकाएं कि वो खुश्क हो जाए। सेब को चीनी में कैरेमलाइज्ड करके ठंडा होने दें। आखिर में टॉपिंग को केक पर छिड़कें और कैरेमलाइज्ड एप्पल से गार्निश कर दें। केक स्पंज विद केक इम्प्रूवर। अज्जा, चीनी 100 ग्राम, अंडे 4 अदद, केक इम्प्रूवर 4 ग्राम, मैदा 100 ग्राम, वनीला एसेंस 2 कतरे। तरकीब, पहले एक बोल में अंडे, चीनी, वनीला एसेंस और केक इम्प्रूवर को बीट करें कि वो 4 गुना फूल जाए। अब मैदे में फोल्ड करके अच्छी तरह मिक्स करें, फिर तैयार बैटर पैन केक में डालकर 180 डिग्री सेंटीग्रेड पर 20 से 22 मिनट बेक कर लें। केक इम्प्रूवर केक बैटर को फुलाने में मदद करेगा। केक इम्प्रूवर की वजह से स्पंज नरम रहेगा, सोकिंग अच्छी तरह होगी और स्पंज भारी नहीं होगा। जी वेलकम बैक, जस्ट सी द ब्यूटीफुल ऑसम केक, क्या इसकी शक्ल निकली है, क्या खूबसूरत इन्होंने बनाया है। वेल डन वकार, थैंक यू आप, एक्सेलेंट। और जो लोग केटरिंग करते हैं, जो बिजनेस है जिनका जो करते हैं, स्टार्ट मेकिंग दिस केक, यू विल मेक मनी बिकॉज दिस इज समथिंग रियली न्यू। वेरी नाइस, वेरी नाइस। मेरा दिल चाह रहा है इसको चखने का। आप लाजमी चखें आप। हाँ वाकई, बिकॉज इट्स रियली नाइस। थैंक यू। मंगल वाले दिन आशूरा है, 9 मुहर्रम है, तो मंगल को हम
मेरा रिकॉर्ड किया हुआ है शो, तो हम लाइव नहीं करेंगे क्या बेटा? 9 और 10 दोनों का रिकॉर्डिंग शो है, तो दिन मेरी छुट्टी है। 11 तारीख को जो 11 मुहर्रम होगा, जुमेरात वाला दिन होगा, उस दिन बकार लाइव शो करेंगे, तो वो ज़रूर देखिएगा, वेरी नाइस, उस दिन भी बहुत अच्छी डिफरेंट चीज़ है, ठीक है? चले जी, थैंक यू सो मच बकार, हमेशा खुश रहिए, आबाद रहिए, आपके इल्म में और इजाफा होता जाए, आमीन, आमीन। और इसी के साथ हम सबको इजाज़त दीजिए, दुआ में याद रखिएगा, अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखें, अल्लाह। Add some masala to your life.